अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम माय मिनी व्लॉग। आज हम चेक करते हैं कि हमारी बतखों ने आज अंडे दिए होंगे। चलो शुरू करते हैं। इसी के साथ साथ आज हम अंदर का भी विज़िट करेंगे। माशाल्लाह हमारी आज डक्स ने 5 अंडे दे दिए हैं। ये 3 इधर पड़े हुए हैं, एक उस तरफ है, एक इससे आगे है। तो अब ये देख सकते हैं क्रॉसिंग इनकी हो रही है। ये देखा इनकी क्रॉसिंग अब हो चुकी है। ये खुशी से झूम उठते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, फॉलो करो, कमेंट करो। अल्लाह हाफिज़।